الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا النبي والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحب على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون ويمنعون الماعون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آج کی ہماری تفسیر سورہ ماعون کی تفسیر ہے, اس کا نام سورہ ماعون بھی ہے, ہم ارأيت الذي کی سورہ بھی کہتے ہیں اور سورہ دین بھی کہہ سکتے ہیں اسے. یہ سورہ مبارکہ مکی ہے, مکہ معظمہ میں نازل ہوئی اور اس کی 7 آیتیں ہیں. بعض مفسرین نے فرمایا کہ یہ آدھی سورہ مکی ہے آدھی مدنی ہے, لیکن جمہور علماء کا کہنا یہی ہے کہ یہ مکی سورہ ہے. ہمارے قرآن میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ مکی سورہ ہے. یہ سورہ مبارکہ سورہ ماعون جو ہے وہ نازل ہوئی, اس کا شان نزول جو ہے یہ بیان کیا جاتا ہے, مفسرین بیان کرتے ہیں کہ ابو جہل مردود جو ہے وہ اس کے تعلق سے یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی. اس کی یہ عادت تھی کہ جب کوئی بندہ بیمار ہو جاتا تو یہ اس کی عیادت کے لیے جاتا, اس کے پاس جاتا اور جا کر وہ کہتا کہ تمہارے پاس جو یتیموں کا مال ہے, یتیم کا مال ہے, وہ مال مجھے دے دو, اگر تمہیں کچھ ہو گیا, تم مر گئے, دنیا سے چلے گئے, تو یتیموں کی کفالت میں کروں گا, ان کا مال میں اپنے پاس امانت کے طور پر رکھتا ہوں, اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو ان کی کفالت, ان کی ذمہ داری میں نبھاؤں گا. تو اگر وہ بندہ مال دے دیتا ہے ٹھیک ہے, ابو جہل اس زمانے میں بڑا یعنی کہ مشہور آدمی تھا, تو وہ اگر مال دے دیتا اور وہ مر جاتا تو پھر یہ یتیم جب اپنا مال لینے جاتے کہ ہمارے مالک نے یا ہمارے یعنی کہ وارث نے ولی نے ہمارا مال تمہارے پاس امانت کے طور پر رکھا ہے اور کہا تھا کہ تم سے خرچ لے لیا کریں, تو وہ انہیں دھتکار دیتا, بھگا دیتا, ہانک دیتا, چل نکل, تیرا کچھ بھی میرے پاس نہیں ہے, ایک روپیہ بھی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ, اس طرح کی باتیں کرتا, تو یتیموں کا مال ہڑپ کر جاتا تھا. تو اس یعنی کہ وجہ سے ایک مطلب یعنی کہ ایک یتیم ایسا ہی پریشان حال یتیم جو ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور آ کر اس نے کہا کہ یا رسول اللہ ایسا ایسا معاملہ ہے, ابو جہل کے پاس یعنی کہ میرا مال ہے اور وہ مجھے دیتا نہیں ہے. تو سرکار نے کہا چلو میں یعنی کہ چلتا ہوں تمہارے ساتھ. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کے پاس تشریف لے گئے اور لے جا کر آپ نے یعنی کہ اسے سمجھایا, اس سے کہا کہ اس یتیم کا مال تمہارے پاس ہے, اس کا مال اسے دے دو اور اسے پریشان نہ کرو, اور اگر تم یتیم کا مال کھاؤ گے تو پھر تمہارے لیے آخرت میں بڑا سخت عذاب ہے. وعیدیں سنائی, ڈرایا تھوڑا سا, تو اس نے قیامت کا بھی انکار کر دیا. اس نے کہا کہ میں یہ قیامت نہیں مانتا, میں آخرت نہیں مانتا, جو کچھ زندگی یہیں پر ہے, لاسٹ میں کچھ بھی نہیں, آخرت کچھ بھی نہیں ہے, تو اس نے قیامت کا جزا کا انکار کر دیا. اس اعتبار سے اللہ تو یعنی سرکار رنجیدہ ہو کر, غمگین ہو کر واپس گھر لوٹ آئے, تو یہ آیت مبارکہ, یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو جہل کی کچھ صفتیں اس میں بیان فرمائی, بلکہ تمام کفار و مشرکین کی صفتیں بیان فرمائی ہیں کہ جو بندہ کافر و مشرک ہو یا منافق ہو اسی میں یہ صفتیں پائی جا سکتی ہے. سچا مومن ایسا نہیں ہو سکتا, مومن کی شان یہ نہیں کہ اس کے اندر یہ صفتیں پائی جائے. اب وہ صفتیں کیا کیا ہیں وہ انشاءاللہ ہم آگے دیکھیں گے. تو بہرحال اس سورہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے کفر و مشرکین کی یا منافقین کی صفت بیان کی. ایک اور شان نزول جو بعض لوگوں نے بیان کیا وہ یہ کہ یہ ابو جہل یا آس ابن وائل سہمی, یہ دونوں میں سے یعنی دونوں کا واقعہ ہے یتیم کا مال کھانے والا, تو ان دونوں کے بارے میں نازل ہوئی تو مکی ہے. اور بعض لوگوں نے کہا کہ یہ منافقین کے بارے میں نازل ہوئی, ایک منافق نے ایسا معاملہ کیا اس پر یہ آیت مبارکہ نازل, اس منافق نے آخرت کا انکار کیا تو یہ آیت مبارکہ, یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی, تو یہ مدنی ہے. بعض نے کہا کہ اس کا اگلا حصہ, پہلا حصہ جو ہے وہ ابتدائی حصہ مکی ہے, مکہ میں نازل ہوا ابو جہل اور آس ابن وائل سہمی کے تعلق سے, اور لاسٹ والا جو حصہ ہے نمازوں میں سستی کرنے والا وہ الذین یعنی کہ وہ جو ہے فی صلاتہم ساہون الذین ہم یراؤن ویمنعون الماعون, تو یہ لاسٹ والی آیتیں ہیں وہ مدنی ہیں کہ وہ منافق کے بارے میں نازل ہوئی, منافقوں کے تعلق سے نازل ہوئی. تو بہرحال زیادہ تر قول یہ ہے, جمہور کا قول یہ ہے کہ یہ سورہ مبارکہ پوری کی پوری مکی ہے.
अल्लाह तबारक व तआला इस सूरह मुबारक में फरमाता है, अरअयता अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आपने नहीं देखा, अरअयता क्या आपने नहीं देखा, अ माने क्या होता है, रअयता माने देखना होता है, क्या आपने नहीं देखा। तो ये जो है देखना दो तरह से हो सकता है, एक तो आँखों से देखना हो सकता है और एक दिल की निगाहों से देखना हो सकता है। यहाँ दोनों मुराद हो सकता है। गोया कि अल्लाह ताला अपने महबूब से फरमाता है कि ऐ महबूब, क्या आपने अपनी आँखों से नहीं देखा, या ये कि क्या आपको पता नहीं है। दिल से देखने का मतलब होता है इल्म होना, जानना, तो क्या आपको पता नहीं है, दोनों माना मुराद हो सकते हैं। तो ये कि क्या आपने नहीं देखा, और अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आपने नहीं देखा, अल्लज़ी उसे, युकज़्ज़िबु जो झुठलाता है, बिद्दीन आखिरत को, जज़ा के दिन को, है ना, यानी कि रोज़े जज़ा को। सूरह फातिहा में भी हम पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका मालिकी यौमिद्दीन, हम सूरह फातिहा में पढ़ते हैं मालिकी यौमिद्दीन, रोज़े जज़ा का मालिक, यानी कि जिस दिन बदला दिया जाएगा उस दिन का मालिक। तो वैसे ही है यहाँ, अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आपने नहीं देखा उस आदमी को, उस शख्स को, कि जो झुठलाता है, युकज़्ज़िबु झुठलाता है, तकज़ीब करता है, किस चीज़ की, बिद्दीन आखिरत की, रोज़े जज़ा की, क़यामत के दिन की। रब आगे इरशाद फरमाता है, फ़ज़ालिक अल्लज़ी यदुउल यतीम, तो ये वो है। अब यहाँ से सिफत बयान की जा रही है अबू जहल की, आस इब्ने वाइल सहमी की और तमाम कुफ्फार मुशरिकीन की। तो अल्लाह ताला फरमाता है, फ़ज़ालिक अल्लज़ी यदुउल यतीम, तो ये वो हैं कि जो अल्लज़ी के जो यदुउल यतीम, जो यतीम को धुतकार देते हैं, जो यतीम को भगा देते हैं, है ना। यहाँ यतीम से मुराद वो बंदा होता है, यतीम वो शख्स होता है कि जिसके वालिद का बचपन में इंतकाल हो गया हो, यानी कि जो बच्चा नाबालिग है और उसके वालिद का इंतकाल हो गया, तो उसे यतीम कहते हैं। और ये यतीम तब तक ही रहेगा जब तक कि वो छोटा बच्चा है, यानी कि नाबालिग है। जब बालिग हो जाएगा तो फिर उसे यतीम नहीं कह सकते, फिर उसे यतीम नहीं कहेंगे, बल्कि अब वो ख़ुद अपना, यानी कि ख़ुद कफ़ील हो गया, वो ख़ुद अपना ज़िम्मेदार होगा, तो फिर यतीम नहीं। लेकिन जब तक वो छोटा है, नाबालिग है, तब तक उसे यतीम कहेंगे। और यतीम वो कि जिसके वालिद का इंतकाल हो गया हो। तो कहा जाता है, और यतीम के ताल्लुक से बड़ी, यानी कि सख्त, बड़ा सख्त हुक्म आया, बड़ी सख्त ताकीदें आई हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो बंदा यतीम की किफ़ालत करता है, यानी कि उसकी ज़िम्मेदारी उठाता है, उसकी देखभाल करता है, अल्लाह के रसूल ने ऐसे उंगली दो करके फरमाया कि वो यतीम का किफ़ालत करने वाला और मैं, हम दोनों जन्नत में यूँ दाखिल होंगे, यानी वो मेरे साथ जन्नत में दाखिल होगा। तो यतीम की किफ़ालत करने का बड़ा सवाब है। और जो लोग यतीम का माल खा जाएं, अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, यानी कुरान में अल्लाह ताला ने यह ताकीद फरमाई है कि यतीम का माल न खाओ। हाँ, अगर यानी कि तुम गरीब हो, तुम्हारा यानी कि खर्च नहीं चलता, तो यतीम के माल से तुम इतना खर्च कर सकते हो, यतीम बच्चे के माल से, कि उस पर खर्च करो, यानी कि उसके खाने पीने और कपड़े का खर्च निकालने के लिए तुम उस पर से खर्च करो, और चूंकि तुम देखभाल करते हो तो अपने लिए थोड़ा सा ले सकते हो, ज़रा सा ये। लेकिन बहरहाल जो लोग ज़रूरतमंद नहीं हैं, तो वो यतीमों का माल न खाएं। तो अल्लाह ताला फरमाता है, तो वो शख्स जो यतीम को धुतकारता है, धक्के देता है, ये वो हैं। और वला यहुज़ु अला तुआमिल मिस्कीन, और वला यहुज़ु, और वो उभारते नहीं हैं, उकसाते नहीं हैं, उभारते नहीं हैं, अला तुआमिल मिस्कीन, फ़करा मोहताज मिस्किनों, गरीबों फ़कीरों को खिलाने पर, यानी ये कि ख़ुद तो नहीं खिलाते, किसी को कहते भी नहीं है कि भाई गरीबों को खिलाया करो, मिस्किनों को खिलाया करो, ज़रूरतमंदों को खिलाया करो। तो यहाँ उभारने, वला यहुज़ु अला तुआमिल मिस्कीन, वो मिस्किनों को खिलाने पर उभारते नहीं हैं। उभारना कहते हैं किसी को उकसाना, हम कहते ना कि उसको चढ़ाया तो चने के झाड़ पर चढ़ गया, ये कहते हैं, एक मुहावरा, एक कहावत है कि चने के झाड़ पर चढ़ना। तो ये यानी कि हमने उसे चढ़ाया, हम कहते हैं उसे हमने चढ़ाया और चढ़ गया, है ना। तो ये यहाँ ये है कि चढ़ाओ, ये अच्छे कामों में चढ़ाना चाहिए, बुरे कामों में नहीं चढ़ाना चाहिए, अच्छे कामों में चढ़ाना चाहिए। उसे ऐसे उकसाओ, उभारो कि वो नेकी के काम करें, वो अच्छे काम करें। तो यानी कि वो खुद तो फ़कीरों मिस्किनों पर, मोहताजों पर खर्च नहीं करता, लेकिन किसी को कहता भी नहीं है कि भाई खिलाना चाहिए,
ये कहता भी नहीं है, बल्कि वो कंजूस महाकंजूस है, इतना बड़ा बखील है कि दूसरों को भी रोकता है, ए मत खिलाना, उनको क्या खिलाना, उनको नहीं देना, उनको मत देना, तुम्हारा कम हो जाएगा, तुम्हारा कम हो जाएगा, तुम अपने लिए बचा के रखो। ये कंजूस और महाकंजूसों की अलामत। तो कुफर मुशरिकिन और मुनाफिकिन ऐसे होते हैं। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, फवैलुल लिल मुसल्लीन, फवैलुल लिल मुसल्लीन, फवैलुल तो वैल का अज़ाब है। वैल मैंने बहुत सी मरतबा बताया कि वैल जहन्नम की सबसे निचली वादी का नाम है वैल, और वैल हलाकत और बर्बादी को भी कहते हैं। तो अल्लाह फरमाता है फवैलुल लिल मुसल्लीन, तो हलाकत और बर्बादी है, ख़राबी है उस नमाजी के, उन नमाजियों के लिए, लिल मुसल्लीन उन नमाजियों के लिए, मुसल्ली एक नमाजी को कहते हैं, मुसल्लीन बहुत से नमाजी, तो ख़राबी है उन नमाजियों के लिए, किन नमाजियों के लिए, अल्लदीना हुम अन सलातिहिम साहून, वो नमाजी, हुम के जो लोग, अन सलातिहिम अपनी नमाजों से साहून गाफिल हैं, गफलत में हैं, अपनी नमाजों से गफलत में हैं, यानी कि नमाजों में गफलत बरतते हैं। अब यहाँ साहून से कई एक मानी मुराद हो सकते हैं, गफलत कैसी गफलत, एक गफलत तो ये भी है कि बंदा नमाज नहीं पढ़ता, ये भी नमाजों से गफलत है कि बंदा नमाज नहीं पढ़ता, तो ये नमाजों से गफलत है, ऐसे के लिए भी हलाकत तो बर्बादी है, जहन्नम का अजाब है, है ना, वैल की वादी का अजाब। एक गफलत ये भी है कि बंदा नमाज तो पढ़ता है, लेकिन कैसे, अगर पढ़ता है तो दिखावे के लिए, यानी कोई है तो पढ़ ली, कोई है देखने वाला तो पढ़ ली ताकि लगे कि हाँ बंदा नमाज पढ़ता है, और कोई देखने वाला नहीं है तो छोड़ दी, नमाज नहीं पढ़ी, ये भी एक गफलत है, है ना। और एक गफलत ये भी है कि बंदा नमाज अदा करता है लेकिन नमाजों में कोताही करता है, उसे अल्लाह के रसूल ने नमाजों का चोर कहा। सरकार ने फरमाया कि कुछ लोग वो हैं जो अपनी नमाजों में चोरी करते हैं। सहाबा ने अर्ज़ किया, रसूलल्लाह नमाज में क्या चोरी हो सकती है, तो सरकार ने इरशाद फरमाया नमाज में चोरी ये है कि बंदा रुकू सही से ना करे, सजदा सही से ना करे, नमाज के अरकान सही से अदा ना करे, तो ये नमाज में चोरी है ना। अब ये यानी कि बंदा नमाज यानी रुकू में जाता है तो जब अकेला पढ़ा, इमाम के पीछे हैं तो जैसा जितनी देर इमाम रुकू में रहेगा, बंदे को रुकू में रहना पड़ेगा, मजबूरी है, कमर दुखती हो कि कंटाला आता हो कि सुस्ती हो, जो भी हो, बहरहाल जितनी देर इमाम रुकू सजदे में रहेगा करना पड़ेगा, लेकिन जब अकेला पढ़े तो फिर देखें कि उसकी नमाज का क्या होता है, फटाफट फटाफट हम यानी कि अगर हिसाब करने बैठे ना, हिसाब करने कि चलो हमने कभी देख लिया उसको कि ये बंदा बड़ी स्पीड में पढ़ता है, तो आप बैठ गए कि चलो ये अत्तहियात में बैठेगा ना तो मैं भी साथ में पढ़ता हूँ, मैं भी पढ़ के देखता हूँ कि ये अत्तहियात पढ़ता भी है कि नहीं, तो पता चला कि वो तो बैठा, हमने अत्तहियातुल्लाह ही कहा तब तक तो उसकी उंगली उठ गई है ना, और हम अगर अभी थोड़ा आगे बढ़ने जाते थे उससे पहले तो सलाम मार दिया उसने, पूरा घूम गया, हाँ जैसे ही रुकू में गया फिर फौरन खड़ा हो गया, सजदे में था था ऐसे जा रहा है जैसे मुर्गी चोंच मार रही हो। अल्लाह के रसूल ने ऐसे को फरमाया कि मुर्गों के चोंच मारने की तरह वो सजदे न करे, है ना, मुर्गी के चोंच मारने की तरह सजदा न करे, गया वापस आया, एक बार भी तस्बीह पढ़ी कि नहीं पढ़ी, बस ये कि वो सर पटक के आ गया ऐसा। तो कहने की बात ये है कि बंदा जो है वो नमाज ऐसी यानि कि गफलत के साथ न बरते कि नमाज में सुस्ती या कोताही हो। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वैल का अजाब है, ख़राबी है उस उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाजों से गाफिल हैं, बेखबर हैं। आगे फरमाता अल्लदीन हुम युराउन, ये ऐसे लोग हैं, ये जो नमाज से गाफिल हैं, ये ऐसे लोग हैं, अल्लदीन हुम ये वो लोग हैं कि जो युराउन जो दिखावा करते हैं, जो रियाकारी करते हैं, दिखावा करते हैं, लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ते हैं, अगर पढ़ते भी हैं तो दिखावे के लिए, वरना तो फिर गुल्ली मार देते हैं, है ना। वयमनउन अलमाउन, एक और सिफत बयान फरमाई अल्लाह ने कुफर यानी कुफर मुशरिकिन की कि वयमनउन अलमाउन, वो ज़कात देने से भी मना करते हैं, रोकते हैं या इनकार करते हैं। यमनउन अलमाउन, वो ज़कात देने से इनकार करते हैं, यमनउन इनकार करते हैं, मना करते हैं, मना करते हैं। और माउन, अब ये माउन का माना ज़कात भी है, माउन का माना वैसे मुफस्सिरीन फरमाते हैं, अक्सर मुफस्सिरीन ने फरमाया कि माउन कहते हैं हर ऐसी चीज़ को, हर ऐसी इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ को जो लोगों में आम हो,
आम हो और जिसे आपस में लेन देन में कोई ख़राबी भी ना हो, लोग आमतौर पर एक दूसरे की उसके ज़रिए मदद कर देते हों। मिसाल के तौर पर आप कभी पेन, ज़रा पेन देना, ये पेन आपने जो मांग ली, बंदा दे भी देता है, ठीक हो भाई चलो साइन करने, आप बैंक में हैं तो या ज़रा पेन देना, आप दे देते हैं, ये है माउन। कभी आस पड़ोस में नमक लेने पहुँच गए, या नमक ख़त्म हो गया, थोड़ा सा नमक देना, टमाटर देना, नींबू देना, है ना, आजकल तो नींबू नहीं देंगे इससे बड़े महंगे, है ना, बड़े महंगे चल रहे हैं, लेकिन ये कि ऐसी चीज़ें कि जो आप थोड़ा सा आटा लेने पहुंच गए आप, है ना, कुछ कभी यानी कि लेने पहुंच गए, कभी आग लेने, मैंने पुराने ज़माने में, आजकल तो गैस है तो लोग आग लेने नहीं पहुंचते, लेकिन पुराने ज़माने में तो चूल्हे चलते थे, तो आग लेने पहुँच गए, ज़रा सी आग देना ताकि मैं मेरा चूल्हा जला लूँ, तो इधर से उधर ले आते थे, नमक ले आते थे, इसी तरह से यानी जो भी ज़रूरत की चीज़ थोड़ी बहुत हम आपस में यानी कि एक दूसरे में लेन देन करते थे। तो ये ऐसी चीज़ें हैं कि जिसे यानी कि जो इंसान आम इंसानियत में राइज है, जो मुरव्वत और इंसानियत का काम है कि इससे कोई मना नहीं करता, कहते ये वो लोग हैं कि जो ऐसी चीज़ों से भी मना कर देते हैं, इनसे नमक मांगो तो नमक ना दें, इनसे अगर पानी मांगो तो ये पानी भी ना दें, वो भी मना कर दें कि नहीं नहीं भाई पानी नहीं है हमारे पास, है ना भाई कुएँ से भर के लाना पड़ता है, तेरे को दूंगा तो मैं पानी ख़त्म हो जाएगा, ये सोच रखते हैं। तो बहरहाल कहने की बात कि जो ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें हैं, छोटी मोटी चीज़ें, वो भी नहीं देते, लेकिन जब हम मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि यहाँ चूँकि अजाब की बात है कि ऐसों के लिए अजाब है, ये इंसानियत की बात है, ये छोटी मोटी चीज़ें, लेकिन यहाँ तो अजाब के अगर नहीं देंगे तो अजाब, तो कहते हैं यहाँ माउन से मुराद ज़कात ही है कि वो फ़र्ज़ है, और जो बंदा ज़कात देने से मना करे या ज़कात न दे तो उसके लिए जहन्नम का सख्त अजाब है। तो नमाज का ज़िक्र है और फिर उसके बाद ज़कात का ज़िक्र है। तो बहरहाल यहाँ कुफार मुशरिकीन और मुनाफिकीन के कुछ बदआमालियों का ज़िक्र हुआ, कुछ ऐसे यानी कि आमाल के जिन्हें वो कर सकते हैं, लेकिन मोमिन की शान ये नहीं है कि मोमिन ऐसा काम करें। उनमें सबसे पहली चीज़ यतीम के साथ बदसलूकी करना, हम यतीमों के साथ बदसलूकी ना करें, उनकी तौहीन ना करें, उन्हें धक्के ना दें, उन्हें यानी कि धुतकार ना दें। दूसरा ये कि यानी कि खिलाने पर कादिर है, खिला सकता है बंदा, लेकिन फिर भी वो मोहताजों को ना खिलाए। तीसरी, और ख़ुद खिलाए तो नहीं लेकिन किसी को तरगीब भी ना दे, उकसाए भी नहीं कि भाई खिलाया करो। तीसरी बात, नमाज पढ़ने में गफलत बरतना, लापरवाही करना। और चौथी बात, रियाकारी करना, इससे भी यानी कि ये भी मोमिन की शान नहीं। पांचवी बात, ज़कात अदा न करना, और ऐसी कंजूसी करना कि मामूली से मामूली चीज़ों से को भी देने से इनकार कर देना, तो ये भी मोमिन की शान नहीं है। बल्कि मोमिन की शान तो ये है कि आपस में मोमिन मुसलमान जो हैं आपस में एक दूसरे की भलाई चाहें, एक दूसरे की मदद करें, ये हमारे यानी कि खैरख्वाही का जज्बा होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।